अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आसिफ़ नवाज़। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपकी मुर्गियों में नज़ला ज़ुकाम, बुखार, गले की खुरकन या रेशा जैसे मसाइल आ रहे हैं, या मुर्गियाँ वैसे ही पर लटका के खड़ी हो गई हैं, सुस्त हो गई हैं, तो इन मसाइल के अंदर आपको एक मेडिसिन बताने जा रहा हूँ। ये आप इस्तेमाल करवाएँ, इंशाअल्लाह 3 दिन के अंदर आपको रिज़ल्ट नज़र आ जाएगा। टाइलोफर्सिन ये आपको साशे के अंदर भी मिल जाएगा और बड़ा डब्बे के अंदर भी मिल जाएगा, यानी कि 20 ग्राम, 100 ग्राम और 300 ग्राम की पैकिंग के अंदर आपको मेडिसिन मिल जाएगी। आमतौर पर जो साशे जो है आपको मार्केट से 100 रुपये में मिल जाएगा, और साइमंस कंपनी का बना हुआ है, पाउडर की शक्ल में होता है। पीले कलर का ये पाउडर होगा अंदर से, और तस्वीर आप देख लें, इस तरह का पाउडर है ये। इस्तेमाल करने का तरीकाकार ये है कि अगर आपकी मुर्गियाँ बीमार हैं तो आप 4 ग्राम पाउडर 1 लीटर पानी के अंदर इस्तेमाल करवाएंगे लगातार 3 से 5 दिन तक। इंशाअल्लाह 3 से 5 दिन के अंदर अंदर आपकी मुर्गियाँ फिट हो जाएंगी और दोबारा से अच्छी ग्रोथ करेंगी, और अंडों की और गोश्त की प्रोडक्शन आपकी बेहतर हो जाएगी। और अगर आप एहतियाती तौर पर इस्तेमाल करवाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि बीमारियों का अटैक ना हो या बीमारियों से बचे रहें, एक अच्छा, क्योंकि एंटीबायोटिक है बीमारियों से बचाने के लिए, तो आप 2 ग्राम पाउडर 1 लीटर पानी के अंदर आप इस्तेमाल करवाएंगे 3 से 5 दिन लगातार। उसके 5 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल ना करवाएं, क्योंकि एंटीबायोटिक है, ज़्यादा इस्तेमाल करवाएंगे तो इसके साइड इफ़ेक्ट भी आ सकते हैं। 5 दिन इस्तेमाल करवाएं, फिर उसमें वक्फ़ा कर लें 10-15 दिन का, 1 महीने का। उसके बाद फिर महीने में एक दफ़ा 3 से 5 दिन इस्तेमाल करवा लें। ये मेडिसिन ख़ास तौर पर, क्योंकि यानी कि सांस या के मसाइल के लिए, या नज़ला ज़ुकाम के लिए, रेशा के लिए बनाई गई है। तो इसका मकसद या इसका काम ये है कि ये अंदर जाके मुर्गियों के जो सांस की नाली है उसको साफ़ करती है, बैक्टीरिया का या फंगस का कोई भी इन्फेक्शन हो उसको ख़त्म करती है, या जो भी मसाइल होते हैं सांस के रिलेटेड उनको साफ़ करके नाली को साफ़ करती है और सांस को बहाल करती है। तो बड़ा अच्छा और बड़ा ज़बरदस्त और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला एंटीबायोटिक है। आप इस्तेमाल करवाएँ और मुनासिब कीमत में आपको मिल जाएगा ये। तो इसको इस्तेमाल करने का ये एक फ़ायदा ये है कि मुर्गियाँ आपकी फ़्रेश हो जाएंगी, अंडों की प्रोडक्शन बेहतर हो जाएगी, और गोश्त के अगर आपके हवाले से रखी हुई हैं तो गोश्त की प्रोडक्शन बेहतर हो जाती है, मुर्गियाँ आपकी फ़्रेश हो जाएंगी। तो आप इस्तेमाल करवाएँ, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा।